ये क्या है? वाओ रैबिट। और रैबिट को तो 3-3 सुपरमैन ने घेर रखा है। वाओ। Oh no! ओहो चलो हम रैबिट को बचाते हैं, तो इसके लिए हमको बुलाना पड़ेगा पुलिस को। तो चलो हम लोग पुलिस को बुला लेते हैं। वाह यहाँ पर तो पुलिस आ गया, वो भी सफेद वाले कार में। चलो पुलिस अंकल, चलो तुम जल्दी उतरो और रैबिट को बचाना है हमें। वाह वाह वाह, चलो उतरो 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 उतरो। ओ ये पीला वाला सुपरमैन तो थोड़ा, ओ ये तो गिर गया। चलो अभी इस हरे वाले सुपरमैन को भी हम लोग गिरा देते हैं। वाओ चलो चलो चलो। वाह गुलाबी वाला सुपरमैन भी गिर गया। ओह तुम तो बहुत अच्छे पुलिस वाले हो। चलो पुलिस वाला, अब तुमको हम लोग बैठा देते हैं गाड़ी में। ओह वाओ, तुम तो बहुत अच्छे हो। चलो चलो चलो। ओह रैबिट, थैंक यू। वाओ चलो अब हम लोग रैबिट को बैठा देते हैं वो ट्रक में। चलो रैबिट को ट्रक में लोड कर देते हैं। वाह रैबिट तो ट्रक में लोड हो गया। वाह ट्रक कितना अच्छा लग रहा है। ओहो, और ये तीन, इनको क्या करेंगे? वाह चलो इनको इस ट्रैक्टर में लोड करके हम लोग ले जाते हैं। ओहो ट्रैक्टर, चलो ट्रैक्टर तुम ये रुक जाओ। ओह चलो तुम इसमें लोड हो जाओ अब, तुमको भी तो चोट लगी होगी। चलो चलो चलो। वाह ओह पीला वाला सुपरमैन, चलो सुपरमैन तुमने गंदा काम किया इसीलिए तुमको चोट लगी है। चलो चलो चलो। वाह ओह तुमने भी आज गंदा काम किया है, चलो आज से मत करना। चलो तुमको भी हम लोग बैठा देते हैं यहाँ पे। ओह वाह, चलो अब इस ट्रैक्टर को हम लोग लेकर चलते हैं। ओहो ये ट्रैक्टर तो चल रहा। ओह ये Oh सुपरमैन तो no! फिर से गिर गया। आज इसने बहुत गंदा काम किया है, उसको अच्छा काम में बदलना होगा कर। ओह चलो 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 चलो। चलो ट्रैक्टर वाले अंकल जल्दी चलो। ओह वाह, अरे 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 अरे, ये कैसे गिर गया? ये तो हमारा अच्छा वाला सुपरमैन है। चलो सुपरमैन हम तुमको ट्रक में लोड कर लेते हैं, तुमको माउस के साथ जाना होगा आज। चलो। वाह ये तो कितना अच्छा लग रहा है। चलो अब हम लोग ट्रक को लेकर साइड में खड़े कर देते हैं। वो जगह उतना अच्छा नहीं था, वो तो गंदा जगह था। ओ ऑटो, ऑटो कैसे गिर गया? चलो हम इस ऑटो को खड़े कर देते हैं। वो ऑटो, चलो ऑटो हम तुमको लेकर। वो वाह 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 वाह, ऑटो तो कितना अच्छा चलने लगा। चलो ऑटो ऑटो चलो। वाह तुम तो ट्रक के बगल में खड़े हो गए, चलो अच्छा है। वाह बस, बस में तो कोई आदमी ही नहीं दिख रहा। तो क्या, चलो इसके लिए हम लोग आदमी लेने चलते हैं, लेकिन आदमी तो यहाँ मिलेगा नहीं। चलो हम लोग बस को लेकर स्टैंड में खड़े कर देते हैं। वाह बस तो स्टैंड में आकर खड़ा हो गया। चलो बस। ओहो ये क्या है? वाह जीप, वो भी पीले कलर का। हमारा जीप तो बहुत अच्छा चल रहा है। अरे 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 ओ, तुमने तो दूसरे जीप के साथ टक्कर कर दिया, सॉरी सॉरी। ओ वाह, चलो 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 जीप तुम यहाँ चलो। ओहो तुमको तो चोट लगी होगी। चलो हम तुमको लेकर साइड में खड़ा कर देते हैं। चलो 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 चलो। वाह ओहो, तुम तो साइड में खड़े हो गए। वाह जेसीबी, वो भी नीले कलर का। चलो जेसीबी हम तुमको भी लेकर साइड में खड़ा कर देते हैं। वाह चलो चलो चलो। ओहो तुम तो कितने अच्छे लग रहे हो। चलो। वाह ट्रक, चलो ट्रक हम तुमको भी लेकर खड़ा कर देते हैं, तुम अकेले यहाँ क्या करोगे? ओह तुम्हारे लिए तो जगह ही नहीं बन रहा। वाह तुम अच्छी जगह में खड़े हो गए। ओहो तुम तो अभी तक यहीं रुके हो, चलो ना तुम भी इन लोग के साथ में आकर खड़े हो जाओ। ओहो वाह तुम तो बहुत अच्छे हो। वाह ये तो कितना अच्छा लग रहा है।